मृत्यु का घाव उतना बड़ा नहीं होता जितना अपमान का होता है। किसी को अपमानित मत करो। उसके बाद उसकी जो हालत होती है ना, उसको खुद को नहीं पता चलता सच क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। इसलिए अपमानित हम कई बार सोचते हैं कि अमीर को कुछ कहने से पहले 10 बार सोचते हैं, गरीब को कहने से पहले थप्पड़ अमीर को मारो कि गरीब को, लगता दोनों को ही जोर से है। ऐसा नहीं है अमीर को मारो तो भाई उसकी आदत नहीं है तो उसको तो जोर से लगेगी, इसको तो आदत है।